हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। स्वागत करती हूँ मेरी इस छोटे से वीडियो में। विलेज लाइफस्टाइल में आप सभी का स्वागत है दोस्तों। आप देख सकते हैं मैं आज ये नाश्ते में सेमिया और मूढ़ी का मिला करके बनाई हूँ। और दोस्तों देख सकते हैं आप इतना सारा मैं लिया हूँ। ये मूढ़ी है और ये सेमिया है, मिला करके मैं बनाई हूँ। तो दोस्तों आइए स्टार्ट करते हैं। बहुत ही अच्छा बना है दोस्तों, अच्छा ही लग रहा है। आप भी ऐसा बना करके खाइएगा ज़रूर, सेमिया और मूढ़ी के साथ।